जय जय श्री राम। राजू माली उद्घोषक बालोतरा की ओर से आप सभी को वंदे मातरम। और आप सभी को मैं अवगत करवाना चाहूँगा, अब की बार 5 अप्रैल को रामनवमी के दिन भगवान श्री राम के जन्मोत्सव पर बालोतरा में जिस जोश और जिस आस्था के साथ में विभिन्न सामाजिक संगठनों के द्वारा एक ऐतिहासिक शोभा यात्रा का जो आयोजन किया और सफलतापूर्वक इस आयोजन को सफल बनाया है, मैं तमाम बालोतरा शहर वासियों का, सनातन धर्म सभा समिति, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल बालोतरा, शिवसेना, गोरक्षक मित्र मंडल, दुर्गा वाहिनी, हिंदू युवा शक्ति की ओर से तमाम बालोतरा शहर वासियों का, बालोतरा हिंदू युवाओं का, बालोतरा की मेरी माताओं बहनों का मैं दिल से आभार व्यक्त करता हूं। और इस शोभा यात्रा में शहर के विभिन्न मार्गों में विभिन्न सामाजिक संगठनों की ओर से जो पेयजल की व्यवस्था, ठंडाई और शरबत की व्यवस्था, अल्पाहार की व्यवस्था की गई, उनका भी मैं तहे दिल से हार्दिक आभार प्रकट करता हूं। मित्रों, इससे एक दिन पूर्व 4 अप्रैल को बालोतरा के मुख्य मार्गों से बजरंग दल बालोतरा की ओर से आयोजित हुंकार भगवा रैली में एक ऐसा आयोजन बजरंग दल की ओर से किया गया जिसमें 12 वर्ष से लगा करके 50 वर्ष तक के युवाओं ने, बुजुर्गों ने अपनी शक्ति का जो प्रदर्शन किया है, उनका मैं दिल से उनको बहुत बहुत बधाई देना चाहूंगा। इन्होंने ये साबित भी कर दिया है कि बात इंकलाब की है तो महासंग्राम कर देंगे, बात इंकलाब की है तो महासंग्राम कर देंगे और तुम्हारी आंख के सामने सुबह को शाम कर देंगे। हमें राजनीति में भला मत तोलो, हम सिर्फ हिंदू हैं और हम भगवा बांध कर निकलेंगे तो कोहराम कर देंगे। देश के गद्दार ये चिल्ला रहे हैं कि देश का माहौल खराब हो गया है, लेकिन मैं ये बता दूं उनको, देश का माहौल रति भर भी खराब नहीं हुआ है, बस हिंदू सिर्फ जवाब देने लगा है। जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। अयोध्या की शान के खातिर जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम। अयोध्या की शान के खातिर कुछ ऐसा कर जाना है। अयोध्या की शान के खातिर कुछ ऐसा कर जाना है। बोल के हर हर महादेव, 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 बोल के हर हर महादेव। श्री राम का मंदिर बनाना है। बोल के हर हर महादेव, श्री राम का मंदिर बनाना है।